गर्मियों में ज़्यादा बिल अब नहीं, मिस्त्री लतीफ़ के साथ बचाएं अपनी बिजली, वो भी इन्वर्टर फ्रिजों के साथ। तमाम फ्रिजें अब होंगी इन्वर्टर, वो भी पाकिस्तान में, घर में बैठे हुए। तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा हमारा चैनल सब्सक्राइब। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो हम अपने चैनल पर नई वीडियो लेकर आ चुके हैं। ये चैनल स्पेशली फ्रिज और रेफ्रिजरेटर एसी की रिपेयरिंग के लिए बनाया गया है। हम तमाम जो ज़्यादा लोड लेती हैं फ्रिजें, उनको इन्वर्टर कर रहे हैं बहुत ही कम बजट में। अगर आपने भी करवाना हो तो हमने अपना नंबर दे रखा है, आप रब्ता कर सकते हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तमाम प्रोसेस आप अपनी आंखों से देख रहे हैं। होम डिलीवरी इसमें आपके घर पर आकर फ्रिज ठीक की जाएगी।